एक बार की बात है, एक जंगल में एक चिड़िया और उसके बच्चे रहते थे। एक दिन चिड़िया ने अपने बच्चों से कहा, बच्चों तुम लोग यहीं घोंसले के पास रहना, मैं तुम लोगों के लिए खाना लाने जा रही हूँ और कहीं मत जाना, यहाँ पे और खेलना कूदना। आने तेज चले। उसके बाद यह कहकर चिड़िया वहाँ से चल देती है। कुछ देर बाद आने आती है और बच्चे अपने घोंसले से नीचे गिर जाते। तभी वहाँ पे एक तोता उड़ता हुआ आ रहा था। वह देखता है कि चिड़ियों के बच्चे घोंसले के पास गिरे हुए हैं। उसके बाद चिड़िया तोते से बोली, तोते भाई तुम जाओ, मैं इन बच्चों का ख्याल रखूंगी। और चिड़िया बच्चों से बोलते हैं, अच्छा बच्चों बताओ तुम लोग यहाँ पे कैसे गिरे। उसके बाद बच्चे बोलते हैं, आंटी हम लोग यहाँ पे आने आए थे इसलिए गिर के आए। चिड़िया उन बच्चे से कहते, बच्चों डरो मत, तुम्हारी माँ आती हुई तभी उनकी माँ आ जाती है। वह अपने बच्चों को घोंसले में देखकर सुरक्षित बहुत खुश हो जाती है। उसके बाद वह चिड़ियों को धन्यवाद करती है, बोलती है बहन तुम अपने घर अब चली जाओ, आने बहुत तेज है।